हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे ठंडा ठंडा आम पन्ना जो कच्चे आम का बनता है। उसके लिए हमने कच्चे आम को छील कर कुकर में उबाल लिया है। उसमें सीटी लगा ली थी 2-3। अब ठंडा होने पर हमने उसको अच्छी तरीके से मैश करके गुठलियों को अलग निकाल दिया है। और अब हम इसको मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। और इसमें या तो हम कच्चा पुदीना डाल लेंगे या फिर मेरे पास सूखा पुदीना रखा है, इसको मैं डाल दूँगी इसमें। और इसमें डाल देंगे हम काला नमक, भुना हुआ जीरा, थोड़ी सी काली मिर्च। ये देखिए भुना हुआ जीरा मेरे पास रखा हुआ है, ये डाल दूँगी। और थोड़ी सी इसमें काली मिर्च डाल दी है मैंने। और अब डाल दूँगी काला नमक टेस्ट के लिए। और अब इसमें हम बूरा मिलाएंगे। अगर चीनी मिलानी हो तो साथ में पीस लेंगे, नहीं मेरे पास बूरा रखी है तो बूरा मैं बाद में मिलाऊंगी। इसको मैंने बारीक पीस लिया है। और अब इसको एक बर्तन में निकाल कर रख लूँगी। हम इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, कोई मेहमान वगैरह आए तो इसको डालकर पी सकते हैं। या फिर गर्मियों में इसको पियो तो ये पेट के लिए बहुत ही ठंडा होता है। ये देखिए इसमें बूरा मिलाकर मैं स्टोर करके इसको फ्रीज में रख दूँगी। और अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके अब मैं इसको गिलास में डालकर अभी बनाकर पीऊँगी एक गिलास। तो इसमें ये देखिए इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है मैंने। और अब इसको एक गिलास में आइस क्यूब डाल लेंगे। और एक चमचा या जितना भी आप पीना चाहते हैं, कम हल्का मीठा या तेज़, तो उसके हिसाब से डाल सकते हैं। देखिए इसको जितना ऐड करना हो अपने हिसाब से। अब इसमें हम डाल देंगे ठंडा पानी और इसको अच्छी तरीके से चम्मच से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए बहुत ही अच्छा बन गया। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताएं।